हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है महेश और आप देख रहे हैं महेश टेक सोल्यूशन चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने एचपी लेजर प्रिंटर की रिपेयरिंग सिखाई है और मैंने इशू जो बताया है इसमें वो गियर का इशू है। जब आपका प्रिंटर काफ़ी तेज़ नॉइज़ करने लगे तो समझ लीजिए आपका कोई ना कोई गियर प्रॉब्लम कर रहा है। तो देर ना करते वीडियो को शुरू करते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको प्रिंटर का इशू दिखाता हूँ। तो प्रिंटर की नॉइज़ सुन के तो दोस्तों आपको भी अंदाज़ा लग गया होगा कि ये साउंड किस चीज़ की आ रही है। ये साउंड है जो प्रिंटर के बेल्ट गियर से आ रही है दोस्तों। तो इसे गियर को चेंज करने के लिए मैं प्रिंटर के राइट हैंड साइड में जो कवर होता है, मतलब गियर बॉक्स होता है, उसे ओपन करना होगा दोस्तों। सबसे पहले हम प्रिंटर के बैक साइड में एक स्क्रू लगा होता है, उसे खोल लेंगे। उसके बाद हम कवर को हटाकर गियर को चेंज करेंगे। यहाँ पर दोस्तों एक स्क्रू लगा होता है, उसे हम लोग खोल के स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस कवर को ओपन कर लेंगे। इस तरीके से हम लोग कवर को ओपन करेंगे। इसके बाद नीचे के लिए थोड़ा सा प्लास्टिक के लॉक होते हैं, वो भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके खोल देंगे और कवर को ओपन करेंगे। तो दोस्तों देखिए हमारे प्रिंटर का कवर ओपन हो चुका है। इसके बाद हम लोग गियर बॉक्स को खोलेंगे। गियर बॉक्स आपके सामने नज़र आ रहा है दोस्तों। इसमें 3 स्क्रू लगे हुए हैं, वो हम लोग अभी खोलेंगे। पहले स्क्रू यहाँ पर लगा हुआ है। स्क्रू खोलते टाइम ध्यान रखिएगा दोस्तों कि स्क्रू आपका प्रिंटर के अंदर ना चला जाए, क्योंकि अंदर जाके स्क्रू फंस जाता है, फिर वो जल्दी निकलता नहीं है। आप निकालते निकालते परेशान हो जाएंगे। एक स्क्रू यहाँ पर लगा हुआ है दोस्तों। नहीं, व्हील डाला नहीं अभी हमने। तो दोस्तों देखिए मैंने प्रिंटर के गियर बॉक्स को ओपन कर लिया है। अब इसमें मैं आपको गियर बताने वाला हूँ कि कौन सा गियर प्रॉब्लम कर रहा था। ये ब्लैक के पास में जो वाइट वाला गियर लगा हुआ है नीचे के लिए, ये बेल्ट गियर होता है दोस्तों। इसी की वजह से नॉइज़ आ रहा था। तो इसे दोनों गियरों को हम लोग अलग करके जो बेल्ट गियर को निकाल लेंगे। यही वो गियर है जो इशू कर रहा था दोस्तों। अब इसके बदले हम लोग दूसरा गियर लगाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग गियर को यहाँ पे सेट कर देंगे। उसके बाद हम लोग इस पर बेल्ट लगा देंगे। बेल्ट लगाने के लिए सबसे पहले बेल्ट हम मोटर पे चढ़ाएंगे, उसके बाद गियर के ऊपर सेट करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग बेल्ट गियर को सेट कर देंगे। उसके बाद वापस जो इसके पास में 2 गियर और लगे होते हैं, उन्हें भी बिल्कुल वैसे लगा देंगे। वाइट वाले को यहाँ पर लगाएंगे। दोस्तों ठीक से देख लीजिएगा, गियर आपका सेट हो जाना चाहिए, नहीं तो ये नॉइज़ फिर भी करेंगे क्योंकि गियर स्लिप करने लगता है। अब ब्लैक गियर को कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा देंगे। इसके बाद दोस्तों आप जब भी प्रिंटर को ओपन करिएगा, इसके जो स्प्रिंग्स लगे हुए हैं इन्हें भी ठीक से देख लीजिएगा, नहीं तो आपका प्रिंटर ठीक से वर्क नहीं करेगा। तो दोस्तों हमारा गियर सेट हो गया। इसके बाद हम लोग इसे वापस वैसे ही लगा गियर बॉक्स का कवर दोबारा लगा दे रहा हूँ दोस्तों। याद रखिएगा यहाँ पर इसके सारे स्क्रू लगा दीजिएगा, नहीं तो आपका प्रिंटर इशू करेगा, क्योंकि गियर जब वर्क करते हैं तो वो स्लिप करने लगते हैं अगर आपका गियर बॉक्स के सारे स्क्रू लगे नहीं होंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग इसके सारे स्क्रू टाइट कर देंगे और उसके बाद हम लोग इस प्रिंटर को चेक करेंगे कि ये वर्क करता भी है या नहीं करता है। तो प्लीज़ वीडियो को दोस्तों एंड तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आपको वीडियो पूरी सही तरीके से समझ में नहीं आएगी। और हम दोस्तों प्रिंटर का कवर वापस लगा देंगे। उसके बाद चलिए हम टेस्टिंग शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए हम अपने प्रिंटर को टेस्ट करके देखते हैं कि ये जो वर्क कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। अगर दोस्तों आपने गियर से सही से सेट किया होगा तो आपका प्रिंटर वर्क ज़रूर करेगा। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं प्रिंटर वर्क कर रहा है और प्रिंट आउट बाहर आ गया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।